AC49 कीबोर्ड है। इसकी हम अनबॉक्सिंग दिखाएंगे आज आपको, और अभी अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर रहे हैं। ये मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया था और अभी आया है मुझे करीब 7800 या 900 समथिंग पड़ा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कीबोर्ड कैसा है और किस तरह से चलेगा और इसका रिव्यू बताता हूँ। ठीक है, चलो ओपन करते हैं इसको। काफी अच्छा इसको पैक करके भेजा है। तो गाइस इसके अंदर ये मीनू है, ये मुझे 7990 में पड़ा है। ये अमेज़न का पैकेज है। इसके अंदर हमारा कीबोर्ड, ये नेक्टर देखिए, आपको दिख रहा होगा नेक्टर AC49, और इसमें ऑक्टेव का भी दिया है, ट्रांसपोज का भी दिया हुआ है। तो इसको हम ओपन करते हैं। इसके अंदर हमारा मीडी की है। तो गाइस देखिए, ये इस तरह से इसके अंदर, इधर लाके दिखाओ, ये यहाँ पे इस तरह से पैकिंग होके आया है। इसको मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ ये मीनू है। ये इस तरह से, इसमें आप पढ़ सकते हो इसको, ये पढ़ने के लिए दिया है। ठीक है, और क्या आया इसमें, ये जो कि कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए एक केबल आई है, USB केबल। ठीक है, बाकी खाली है, इसको साइड में रखते हैं। और ये देखिए, ये हमारा AC49 का ये जो है मीडी कीबोर्ड है, ये वाला काफ़ी शानदार है, स्मूथ है। तो मैं इसको ओपन करता हूँ, फिर देखते हैं। ये हमारा नेक्टर AC49 का जो कीबोर्ड है, ये बैक साइड से इस तरह का है, और इसमें ये पोर्ट दिया है, ये ऑन ऑफ का दिया हुआ है। इसमें ये सस्टेंस यानी आप माइक कुछ भी लगा सकते हो, और ये USB के लिए है, जो कि ये USB केबल आया था ये वाला, इसको कनेक्ट करेंगे हम यहाँ पर और फिर कंप्यूटर से कनेक्ट करेंगे। और ये इसके पीस बैंड है, और इसकी जो की है काफ़ी स्मूथ शानदार की है, जो कि आपको बहुत अच्छी बजाने में लगेगी। इसका वॉल्यूम ट्रांसपोज है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस। आज मैंने इस नेक्टर AC49 कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग दिखाई, और मैं आगे के वीडियो में बताऊंगा कि इसको कैसे कनेक्ट करते हैं और कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट करके इसको चलाते हैं, कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि इसकी मीडी कीबोर्ड में चलते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।